आईफोन 11 प्रो मैक्स, ये मेरे पास आईफोन 11 प्रो मैक्स आया है 0% रिमेनिंग इशू में। चार्जिंग इशू है इसमें, चार्जिंग 1% और 0% रिमेनिंग शो करता है। जैसे कि आप देख लो, अगर किसी भाई को कोई भी एंड्रॉयड या आईफोन रिपेयर करवाना हो बहुत ही कम प्राइस में तो मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकता है। ये आईफोन 11 प्रो जो हमारा 0% रिमेनिंग शो कर रहा था सक्सेसफुली रिपेयर हो गया। अभी आप देख लो बैटरी परसेंटेज का शो कर रहा है। और किसी भाई को काम सीखना हो तो मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकता है और मुझे फॉलो कर सकता है।